मुख्यमंत्री शपथविधी सोहळा आज पार पडणार आहे यासाठी मोठ्या संख्येने लाडक्या बहिणीला माहिती सरकारने आमंत्रण दिलं आहे त्यात लाडक्या बहिणीला पाण्याची सुविधा नसल्यामुळे लाडक्या बहिणी नाराज असल्याचे पाहायला मिळाले यात अनेक महिलांनी सांगितले की आम्ही फक्त दोन हजार शंभर रुपये लाडकी बहीण योजनेत मिळणार म्हणून मतदान केले होते ते सरकारने लवकर दिले पाहिजे जगत महाराष्ट्र आहे की कशा पद्धतीने या ठिकाणी पूर्ण गर्दी दिसते आणि ही जी गर्दी आहे ती आज म्हणजे या ठिकाणी महायुतीचं सरकार स्थापन झालेलं सा आहे आज या ठिकाणी अनेक मंत्री जे आहेत शपथ घेणार आहेत आणि त्याच्यामध्ये महत्त्वाचं जे म्हणजे की या ठिकाणी मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पुन्हा तिसरी वेळच या ठिकाणी आज शपथ घेणार आहेत आणि यासाठी विशेष म्हणून दिल्लीहून या ठिकाणी आज पंतप्रधान नरेंद्र मोदी सुद्धा या ठिकाणी येणार आहेत त्या दिवशी तुम्ही पाहताय की अनेक या ठिकाणी सरकारच्या जे लाडक्या बहिणी आहेत त्या सुद्धा या ठिकाणी आहेत आपण यासोबत सुद्धा चर्चा करणार आहोत तसे अनेक या ठिकाणी कार्यकर्ते दिसत आहेत तसंच आम्ही जागृत प्रश्नाच्या माध्यमातून आम्ही तुम्हाला आतमध्ये कशा पद्धतीचं नियोजन आहे ते सुद्धा दाखवण्याचा प्रयत्न करू आणि तसंच जनतेचे जे काही महाराष्ट्राचे आज सुद्धा अनेक प्रश्न प्रलंबित आहेत ते महागाईच्या संदर्भात असतील वीज दर असतील असे अनेक जे प्रश्न आहेत ते खरोखर कुठेतरी महायुतीचे सरकार आहे स्थापन झाल्यानंतर ते प्रश्न जे प्रलंबित राहिलेले आहेत

हाँ भी, <laughs> भी अभी पे आके आपको कितना समय हो गया यहाँ पे पीने का पानी हो क्या क्या सुविधा यहाँ पे दी जा रही है नहीं। क्या बताएगा अभी हम लोग को एक घंटा हो गया है घर से निकलना साढ़े ग्यारह बजे निकली अभी तक ने पानी ने कुछ ने नाश्ता ने दुनिया कुछ नहीं मिला है और आप, अभी सरकार ने बोला है कि यहाँ पे लड़की बहन हमारे आने वाली है तो लड़की बहन के लिए पानी का सुविधा दिया गया नहीं है लेकिन लड़की बहन का आपका जो योजना का लाभ आपको मिल रहा है क्या सरकार ने घोषणा भी की थी कि अभी हमारी सरकार आने के बाद इक्कीस हम लोग देंगे अभी उसमें भी उनके कुछ नेता बोल रहे हैं कि अभी के बाद दिया जाएगा उसको आप कैसे देखते है भाव उसको तो आए ना नवंबर तक तो आए हाँ। कि दिसंबर को पैसा नहीं आए बोले थे एक महीना दे रहे थे ना तो नवम्बर तक तो दे चुके हैं सरकार बनने के बाद क्या उम्मीद है जो रसोई का जो जो चीजें महंगी हुई है आपको तो लगता है कि ये सरकार ने कम करना चाहिए उसके बारे में क्या लगता है? हाँ कम तो करना चाहिए कम करना चाहिए बहुत महंगा बहुत महंगा हो गया रहना बाहर पड़ रहा है आगे, आगे, आगे। आगे। आप क्या लगता है यहाँ पे अभी इतनी लालली बहन आई है तो पता चल रहा है कि अभी तक लालली बहन को पानी भी दिया नहीं गया है पूछा गया नहीं है उसके बारे में क्या कहेंगे और आपको क्या उम्मीद है कि सरकार अभी तो सरकार बनने के बाद आपका जो महंगाई है जिस तरह बड़ी है उसको कैसे कम करेंगे क्या लगता है वो कम करना चाहिए जो हम लोग बहुत मतलब महंगाई बढ़ती ही जा रहे हैं दिन दिन यहाँ पे गरीब आदमी कैसे रहेगा परेशान है जैसे जो आलू तीस रुपए था वो सीधा पचास के अनपन गए प... कांदा इतना महंगा सारे चीज महंगाई होते जा रहे हैं अभी अब कहाँ से आए या? हम अंधेरी से आए अंदेरी हाँ। जिस तरह अभी देखा गया है कि इस बार मायुटी को पूरे लाडली बहन आ गया कि वोट किया उनको जीत के दिया अभी सरकार ने बोला था कि हम इक्कीस सौ रूपए देंगे अभी हाँ। पीछे हट रही है वो बोली की अभी हम एक साल के बाद शुरू करेंगे उसको कैसे देखते हैं? तो पहले बोल के तो वोट लिए है ना अभी पीछे हटने से उनका गलती है ना हम लोग को थोड़ी तो हम लोग तो वोट किए की ही सौ रुपया देने वाले महंगाई कम करने वाले इसीलिए वोट किए उनको नहीं तो नहीं करते देवेंद्र फडनवीस तीसरी बार अभी मुख्यमंत्री बनेंगे उससे क्या उम्मीद है, कि कम अभी, कर सकते है कम अभी तो बोले है महंगाई में कम कराऊंगा क्या जिस तरह देखा जा रहा है कि शिक्षा के बारे में बच्चों की स्कूल की फीस बढ़ गई है सब चीजें बढ़ गई है कैसे देख रहे बोले हैं जागृत महाराष्ट्र विशेष रिपोर्ट चैनल आता अपन ट्विटर वरती देखे फॉलो करू शकता तसेच जागृत महाराष्ट्र या वेबसाइट में भेट देण्यासाठी सा गुगल टाइप करा डब्ल्यू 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 डॉट जागृत महाराष्ट्र न्यूज डॉट कॉम तसे जागृत महाराष्ट्र ट्विटर इंस्टाग्राम फेसबुक और यूट्यूबला फॉलो करा तसेज बातम्यांना लाइक आणि शेअर करायला विसरू नका